हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप लोग। तो आज की ये वीडियो कोई ब्लॉग नहीं है, मैं आप लोग के लिए रिव्यू लेके आई हूँ। तो मैं रिव्यू करने वाली हूँ नेचर श्योर का कलौंजी सीड्स की रिव्यू। और इसका जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप लोग वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको परचेज करना है तो आप वहां से लिंक पे क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आते हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। कलौंजी सीड्स के जो फायदे हैं, बहुत सारे फायदे हैं और इसके हमारे स्किन के लिए, हमारे हेयर के लिए, हमारे हेल्थ के लिए बहुत सारे हम प्रॉब्लम का ये सॉल्यूशन है। तो चलिए इसके बारे में मैं बहुत सारी चीजें आपको बताऊंगी आगे की वीडियो में। तो ये है नेचर श्योर का प्रीमियम कलौंजी ब्लैक सीड्स टैबलेट और ये टैबलेट फॉर्म में है, 100% नेचुरल, सेफ़ एंड इफ़ेक्टिव। और ये जो कलौंजी सीड्स है ये बहुत सारे प्रॉब्लम को दूर करता है। जैसे हेल्थ इशू बहुत सारे लोगों को होते हैं, जैसे ब्लड प्रेशर, स्किन सही नहीं होता है, ग्लो नहीं होता है स्किन में, हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, जॉइंट्स पेन होता है, बहुत ज़्यादा थकान फील करते हैं। तो इन सारी प्रॉब्लम्स का ये सॉल्यूशन है। एंड यहाँ पे इंग्रेडिएंट्स मेंशन है एंड हाउ टू यूज़ मेंशन है। और प्रेग्नेंट लेडी जो है उनको नहीं लेना है इनको, एंड जो फीड कराती हैं बेबी को उनको भी नहीं लेना है। अगर आपकी थायराइड है तो आप भी उनको नहीं लेना है। बट जो भी ये ले डॉक्टर से पूछ ले। एंड इसकी जो प्राइस है वो है 395 एंड इसकी जो सेल्फ लाइफ है ये 3 ईयर्स की है। तो बस ये है कलौंजी सीड्स। तो मैं बात करती हूँ नेचर श्योर के जो भी प्रोडक्ट्स होते हैं ना वो 100% नेचुरल होते हैं। और ये है कलौंजी सीड्स, इसके ऑयल भी आता है, कलौंजी ऑयल आता है, वो भी बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। और ये है टैबलेट फॉर्म में और ये बिल्कुल नेचुरल है, आपके स्किन के लिए और आपके हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा सेफ़ है, अफोर्डेबल है। और इसकी जो प्राइस है 395 है, तो बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है। अगर कोई भी प्रोडक्ट अफोर्डेबल नहीं होता है तो हम उसको आगे कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। लाइक एक बार ख़रीदते हैं, 2 बार ख़रीदते हैं, उसके बाद हम उस चीज़ को कंटिन्यू नहीं कर पाते हैं। बट ये बहुत ज़्यादा अफोर्डेबल है तो हम इसको कंटिन्यू आगे कर सकते हैं। तो इसकी जो पैकेजिंग है, ऊपर में कार्डबोर्ड पैकेजिंग है जो आप देख रहे हैं, एंड अंदर है एक बोतल, प्लास्टिक की बोतल है और काफ़ी ज़्यादा सेफ़ है। इसमें हम जो भी टैबलेट फॉर्म में है तो ये टैबलेट बिल्कुल भी बाहर नहीं आने वाला है। और प्लास्टिक की बोतल है तो ट्रैवल फ्रेंडली भी है। और ये है जो टैबलेट है ये कलौंजी से बनाया जाता है और ये आपकी इम्यूनिटी सिस्टम, आपकी स्टेमिना को बूस्ट करता है। एंड ये आपके हार्ट बीट को भी नॉर्मल रखता है। अगर आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो उसको भी ये मेंटेन करता है। बट आप जब भी ये ले डॉक्टर से पूछ के ले, क्योंकि नेचुरल प्रोडक्ट है। बट फिर भी अपने हेल्थ के लिए हम कोई भी प्रोडक्ट ऐसे नहीं ले सकते हैं, डॉक्टर से एडवाइस लेके ही हम इसको ले सकते हैं। तो आप नेचर श्योर के कलौंजी सीड्स को आप कैसे यूज़ कर सकते हैं ये भी मैं बता देती हूँ। आपको 2 टैबलेट लेना है, वो भी नॉर्मल पानी के साथ। और इसमें जो टैबलेट है वो 90 टैबलेट है। तो आपका काफ़ी टाइम तक ये प्रोडक्ट जो भी है ये चल सकता है। और कलौंजी के बारे में बहुत लोगों को पता होगा, ये बिल्कुल नेचुरल होता है। इसका ऑयल भी बहुत ही अच्छा है एंड इसकी जो ये टैबलेट है ये भी बहुत अच्छा है, आपके बहुत सारे हेल्थ इशू को दूर करेगा, बहुत सारे प्रॉब्लम को दूर करेगा और बहुत ज़्यादा सेफ़ है। और आजकल तो हेयर फॉल की प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा है, तो हम अगर जिसका भी हेयर फॉल हो रहा है तो वो इसको ले सकता है। या फिर आपकी स्किन में ग्लो बिल्कुल भी नहीं है, आप चाहते हैं कि आपकी स्किन में अच्छा सा ग्लो आ जाए, आपकी त्वचा जो है वो चमकदार बने, तो भी आप इस प्रोडक्ट को यूज कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, अफोर्डेबल है, तो आप कम पैसे में बहुत सारे फ़ायदे उठा सकते हैं। तो बस ये रही मेरी कलौंजी सीड्स की रिव्यू। आपको ये वीडियो कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मिलती हूँ आप लोग के साथ नेक्स्ट वीडियो या फिर किसी ब्लॉग में। बाय बाय, टेक केयर।